ट्रेन की आवाज निकाल रहा है एक भाई, बड़ी खतरनाक ट्रेन की आवाज निकाल रहा है, सुनो। चाहते हैं रजी भाई, पूरे हिंदुस्तान में इन्होंने तहलका मचा रखा अपनी ट्रेन की आवाज से। हम सुनना चाहते हैं इनकी ट्रेन की आवाज। बिल्कुल सुनाएंगे। और बहुत अच्छी बात कही आपने, तहलका मूवी भी आई थी लेकिन तहलका ट्रेन है। तो देखिए सुपर फास्ट जब ट्रेन आती है तो कैसे आती है, जरा देखिएगा। और जब फटकिया क्रॉस करेगी तो आवाज कैसे आएगी। और जब ब्रेक मारेगी जंक्शन में पहुंच के तो कैसे मारेगी।